एक घने जंगल के किनारे एक शरारती बंदर रहता था। वहीं पास के गांव में एक प्यारा सा कुत्ता भी रहता था। एक दिन कुत्ता जंगल में रास्ता भटक गया। अचानक उसकी मुलाकात बंदर से हुई। पहले तो दोनों डर गए, लेकिन बंदर ने देखा कि कुत्ता घायल है। बंदर तुरंत पेड़ से फल तोड़कर लाया और कुत्ते को दिया। धीरे धीरे दोनों में दोस्ती हो गई। बंदर कुत्ते को जंगल से बाहर सुरक्षित रास्ते तक छोड़कर आया। उस दिन से जंगल और गांव के बीच एक अनोखी दोस्ती की कहानी शुरू हो गई।